सो हेलो हाय नमस्ते सामने वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग आपण मैंने देखते कंधामाल फूडी ट्रावेलर। तो आज सकाल वर्षा पूरा जोरदार चली भाई वर्षा कमिबार ना नौनी। तो वर्षा टी छाड़ार जाइली गोटे सांग पाखु ए रिटर्न होले भी पाग आज पूरा अलग प्रकार नेचर पूरा ग्रीन ग्रीन देखा जाऊँगी। इे पहाड़ पूरा बादल लगी रही मजा लगुच गोटे चलवा बाइक आ पूरा ठंडा ठंडा भाई बोले एमती लगुच कहतुनि रास्ता टे काद हो जाए भी मस्त लगुच ठंडा ठंडा पवन आ टिके टिके वर्षा भी होची एमती टिके टिके वर्षार बाइक चलार मजा गोटे अलग बेसी हेल्ले सीना प्रोब्लेम किंतु एबे जो टाइप रो पागटा अच्छी पूरा मस्त लगुच। आ देखो कौ प्रकार नेचर अच्छी आम एरियार दिआड़े जंगल मु मझे जाऊँगी एकला भाई कौन लगुच मस्त। तो देखो पूरा कुहुड़ी हो जाइए मुझे ठिया होगी देखुची नेचर को एंजॉय करुच्ची। ये तो मस्त आम कंधमाल भाई गोटे अलग चलो नेचर मजा नवा ये हूँ आम कंधमाल नेचर भरपूर आगुरी भाई अलग प्रकार कर। तो पुणी रिटर्न जर्नी स्टार्ट। तो चलो जा। तो नेचर एमती प्रकार अच्छी आम एरिया रे कहतुनि पूरा देखले शांति लगुच गाड़ी चलाइबा भी बहुत मजा लगुच ठंडा भी लगुच। तो मास्कटा पिंधि तो इे चलैवाटा और सुट करलाटा भी कष्ट हो जाऊँगी हेल्ले भी करवा वीडियो। तो पहुँचली आ गोटे जगह देखो बैकग्राउंड केमती अच्छी मस्त पाग पूरा अलग प्रकार आम एरिया भाई एनी टाइम एमती पाग रही कौन लगता। तो चलो एवं जीवा पुणी घर को। तो ये पहुँचली मार्केट पूरा फुल मेघुआ होगी देखो पूरा पहाड़ पूरा मेघाच्छन्न होगी आ दीपयर मोर अच्छु दीपय रूम को गलु ए पहुँचलु। तो ये जीवा तो ब्लॉग एंड करवा टाइम तो पलि आसला। तो सांग मैंने पुणी भेट आ गोटे ब्लॉग रे बाय बाय हैव ए नाइस डे।